नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। मौसम बदल रहा है और बदलते हुए मौसम में अक्सर हमें खांसी हो जाती है। खांसी की समस्या एक आम समस्या है, लेकिन जिसे खांसी होती है वो जानता है कि ये कितनी परेशान करने वाली समस्या है। अगर आपको भी लगता है कि खांसी आपको परेशान कर रही है, तो आज मैं आपको बताऊंगी कुछ आसान सी भारत योग की क्रियाएं और कुछ भारत योग के नुस्खे, जिनको अपना करके आप खांसी की समस्या को गुड बाय कह सकते हैं। सबसे पहला काम आप ये करेंगे कि नियमित रूप से विरेचन गति का अभ्यास करेंगे। हमें ये समझना होगा कि बदलता हुआ मौसम हमें परेशान तभी कर पाता है जब हमारी रोग प्रतिरोधक शक्ति कमज़ोर हो, हमारी इम्यूनिटी वीक हो। वैसे तो खांसी के और भी बहुत सारे कारण होते हैं। कुछ ज़्यादा खट्टा खा लिया या कुछ ठंडा खा लिया तो भी खांसी हो जाती है। कारण कुछ भी हो, निवारण योग में छिपा है। अगर आप भी खांसी की समस्या से परेशान हैं तो नियमित रूप से विरेचन गति का अभ्यास करें। विरेचन गति के अभ्यास के लिए हम इस प्रकार से ही बैठते हैं, खड़े होकर के भी इसका अभ्यास कर सकते हैं। हाथों को 90 डिग्री के एंगल पर ले आते हैं। सांस भरते हुए हाथों को उठाना, सांस छोड़ते हुए वापस ले आना। मनोवाह नाड़ियाँ यानी माइंड कंट्रोलिंग नर्व्स पर पड़ने वाले प्रेशर को अनुभव करना। एक बार इसे अच्छे से देखिए। इस प्रकार से कॉन्टिन्यूसली हम एक्सेल करेंगे और कम से कम 50 बार एक्सेल करेंगे। 50वें श्वास के बाद अपने पूरे शरीर को ढीला छोड़ देंगे और पूरा गहरा सांस लेना, सांस छोड़ देना। ये एक राउंड है, आप कम से कम 5 राउंड्स तक इसका अभ्यास करेंगे। ये नियमित रूप से करें। साथ में आप अजवाइन का काढ़ा ले लें, यानी कि 1 कप पानी में 2 चम्मच अजवाइन डालिए, इसे खौला लीजिए, बॉईल कर लीजिए। जब ये आधा कप रह जाए पानी तो इसको छान करके इसको सिप सिप करके आपको पी लेना है। अजवाइन का काढ़ा पीने से आपकी खांसी में बहुत आराम मिलेगा। साथ में आप एक मिक्सचर बना करके रखिए। प्योर शहद, प्योर हनी लीजिए, इसमें पिंच ऑफ काली मिर्च डाल लीजिए, तुलसी के पत्तों का रस डाल लीजिए, हल्का सा अदरक का रस डाल लीजिए और 2 सोक्ड आलमंड्स को अच्छे से घिस करके इसमें मिला लीजिए। आपको इस मिक्सचर को अपने पास रखना है और हर 20-25 मिनट बाद थोड़ा सा लेकर के अपनी जीभ पर रख लेना है। फिर उसे आप चाटते रहेंगे, वो आपके मुंह के अंदर रहेगा। 2 से 3 दिन में ही आपको, अगर आप ये सब काम करते हैं जो हम आपको आज के एपिसोड में बता रहे हैं, तो आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। पर ध्यान रखिए कि नियमित रूप से योग साधना ज़रूर करें, अपनी इम्यूनिटी को बेहतर करें। ख़ास तौर पर इस टफ टाइम ऑफ ग्लोबल पैंडेमिक, इस मुश्किल घड़ी में ये बहुत आवश्यक है कि हम सब योग की शरण में आएँ, सात्विक जीवन जिएँ, सात्विक आहार लें, योगमय जीवन जिएँ और अपने आप को स्वस्थ रखें। Good evening and welcome to Z News Bulletin.